हेलो फ्रेंड्स, आज तारीख है 18 मई 2026 और हम बैठे हैं मड़ी में जो हाउडे प्रोजेक्ट है। मड़ी मतलब मनाली से रोहतांग के रास्ते में आता है बीच में। और ये जितना पानी ऊपर प्रेशर से आ रहा है ये सारा यहाँ पर कलेक्ट किया हुआ है, जमा हो जाता है एक बार जैसे बांध टाइप कह सकते हो, डैम टाइप। और फिर ये हाइड्रो प्रोजेक्ट के लिए पानी सारा यूज़ होता है। आप सिर्फ पानी की आवाज़ सुनिए और महसूस कीजिए यहाँ की ठंडक को। पानी बिल्कुल ही बर्फ़ की तरह ठंडा है। अब आपसे हम दूसरी वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय।